સુરત શહેરમાં આપઘાતનો સિલસિલો યથાવત રહેવા પામ્યો છે જેમાં સચિન જીઆઈડીસી વિસ્તારમાં રિક્ષા ચાલક યુવકનો ગળે ફાંસો ખાઈ આપઘાત કરી લેતા ચકચાર મચી હતી મૂળ યુપીનો વતની અને હાલમાં સુરત શહેરના સચિન જીઆઈડીસી વિસ્તારમાં આવેલી સાંઈ જ્યોતિ સોસાયટીમાં રહેતા એકવીસ વર્ષીય અભિષેક પાંડેએ ગળે ફાંસો ખાઈ જીવન ટૂંકાવ્યું છે મૃતક દોઢ વર્ષ પહેલાં સુરત આવ્યો હતો અને તેના કાકા સાથે રહેતો હતો આપઘાતના બનાવ અંગે સચિન પોલીસને જાણ કરતા પોલીસ આગળની કાર્યવાહી હાથ ધરી હતી જોકે મૃત तक के क्या कारण से मौत ने वाहलू कर ली दू ए अंगे रहस्य घुटियो छे उमा शंकर पांडे कहां पे रहने का साईं ज्योति सोसाइटी प्लॉट नंबर 392 सचिन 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 में क्या घटना सचिन में घटना बनेगी मैं काते ड्यूटी में था साढ़े नौ बजे आया ये भाई रिक्शा चला के 4 5:30 बजे करीब में आए तो कहते अगल बगल वाले बोले तो उसके बाद कहते मैं सोचा सोए होंगे नींद में शर पीटा और कहते फोन लगाया अपने उठाए मैं ऊपर छत पे गया कहते हवा खाने एक घंटे के बाद फिर वापस आया दस साढ़े दस बजे तो उसके बाद फिर पीटा कहते शटर और फोन किया नहीं जब खोले तो उसके बाद का जाते मैं कहते शटर खोलने का जुगाड़ किया तो हाथ डाल के अंदर से लोग छटका के का शटर खोला देखा तो ये फांसी लगाए अभिषेक कुमार पांडे उम्र उम्र इक्कीस साल रहने वाला ने कहा सा यूपी, आग, यूपी कितने सालों से सूरत में आज एक साल डेढ़ साल हो गया ज्योतिष मेरा भतीजा लगता है कुछ क्या हुआ था आपको ऐसा कुछ नहीं सुबह में मैं भी बना खा के ड्यूटी गया और सात बजे भाई रिक्शा लेके गया मैं जगाया तो उठे उसके बाद रिक्शा लेके निकले तो मैं भी बना खा खाके खाते टिफिन लेके नौ बजे ड्यूटी निकल गया और शाम को जब साढ़े नौ बजे आ रहा हूँ दस बजे शटर खोला तो ये हादसा मान किस साल का लड़का है इसने आप क्या कुछ पता ऐसा कोई पता नहीं चला ऐसा तो तो कुछ नहीं कौन सा पॉलिटिशियन सचिन जी आज यहाँ कब लाए थे यहाँ रात को दो, दो बजे परेशन साक्षी न्यूज सूरत